Good morning, students. Today in this video we are going to solve some numericals based on projectile motion. Students, in projectile motion we have discussed two cases. One is the horizontal projection and an object is thrown horizontally from certain height h, and other is angular projection when object is thrown at certain angle theta with the horizontal. You will find the numericals very easy if you are knowing the formulas. So it is very important to remember the formulas based on the projectile motion. We have studied the time of flight. Time of flight is the time for which the projectile remains in air. For horizontal projection, the formula for time of flight is under root 2h by g. Then we studied about horizontal range. For horizontal projection, horizontal range is horizontal velocity ux, which is equal to u itself in this case, into time of flight, which is 2h by g. Now we have studied the formulas for the angular projection also. Now look, the formula for time of flight for angular projection is, it's 2u sin theta by g. The formulas for the angular projection, for the range, for the time of flight, for the maximum height are quite similar. So you have to remember these formulas. For the time of flight, you can remember that for single way to reach the maximum height, time was u sin theta by g. And total time humne find out kiya tha by taking the twice. So hamare paas formula hai 2u sin theta by g. Jo horizontal range hai, for that we have formula sin square, u square sin 2 theta by g. इसमें आप ये याद रख सकते हो कि 2 थीटा को हम लोग थीटा और थीटा को 90 माइनस थीटा से रिप्लेस करते हैं, तो सेम हमारे पास रिजल्ट आता है. तो फॉर्मूला में रेंज में साइन 2 थीटा वाली हमारे पास टर्म है, और मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला होता है यू स्केयर साइन स्केयर थीटा बाय 2g. तो तीनों फॉर्मूले आइडेंटिकल हैं. यू हैव टू रिमेंबर दीज फॉर्मूलाज. इन बोथ द केसेज वी हैव स्टडीड द वेलोसिटी एट एनी इंस्टेंट, which is given by vx square plus vy square. So you can write the remember the values of vx and vy, but it would be easy if you will find the value in the numerical itself. Like we know that ki vx humne calculate kiya tha by using u plus at. So depending upon ki horizontal projection hai, angular projection hai, is formula ko use karke hum numerical mein vx vy ki value find out kar sakte hain instead of remembering their formulas. They are quite lengthy. So these are the various formulas which we are going to use to solve our numericals. Now let's begin with the first question. First question is, a hiker stands on the edge of a cliff 490 meter above the ground and throws a stone horizontally with initial speed of 15 meter per second. हमारे पास यहाँ पे given एक hiker जो कि cliff एक चोटी एक high height पे 490 meter पे खड़ा है, और उसने एक stone को 15 meter per second की speed से throw किया. Neglecting air resistance, find the time taken by stone to reach the ground and speed with which it hits the ground. जिस speed से जो ऑब्जेक्ट है वो ग्राउंड को हिट करेगा, फाइनल इस पॉइंट पे स्पीड हमें ऑब्जेक्ट की फाइंड आउट करनी है. नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल लुक व्हाट इज गिवन इन द क्वेश्चन. नाउ वी हैव गिवन दैट द स्पीड, द डायग्राम इज नॉट गिवन इन द क्वेश्चन, यू हैव टू ड्रॉ द डायग्राम बाय योरसेल्फ. वी हैव गिवन कि इनिशियल स्पीड इज 15, द हाइट एच इज गिवन 490 मीटर. दीज थिंग्स आर गिवन टू अस. Now first of all we have to find the time taken by the stone to reach the ground. The time taken by stone to reach the ground is equal to time of flight itself. That is equal to time of flight, and we know the formula for time of flight is under root 2h by g. So we will substitute the values. Now 2, height is 490 and the value of g is given in the question. It is 9.8. Now this decimal, इस decimal को हटा के मैंने 0 इधर लगाया. 49 2 ज़ा 98, ये 2 के साथ 2 cancel हो गया, 100 बच गया. तो root के बाहर जब हमने value ली, the value comes out to be 10 seconds. Now we have to find the velocity at final point. As I have told you, we will use this equation
vx equal to ux plus at according to the numerical, हम लोग x component find out करेंगे, y component find out करेंगे, then v की value हम लोग calculate करेंगे. Now look, vx is equals to ux plus axt. We know that हमने ये study किया हुआ है कि x axis के along जो acceleration है वो 0 होती है, y axis के along initial speed 0 होती है, y axis के along acceleration जो है वो g है, और x axis के along हमें speed ux की value जो है वो 15 question में given है. तो ये हमारे पास value 15 आ गई, second term जो है वो हमारे पास 0 हो जाएगी. तो ये हमारे पास x component आ गया. Similarly y component हम लोग find out कर लेते हैं. It is uy plus ayt. Now we know the value of uy is 0. The acceleration is given in the question. The value of g is given 9.8. And t, we will take time of flight. Because at the final point, pe, p point, when the object reaches, then the time will be equal to time of flight itself. So this velocity comes out to be 98 meter per second. Sorry, it is meter per second. Now we have to find the velocity. Final velocity v. So which is equals to, final velocity is equal to vx square plus vy square under the root. So we have to solve this. Vx is 15 square plus vy is 98 square under the root. So you can solve this and the final velocity, it comes out to be approximately 99 meter per second. So this is the way how we can find the final velocity or velocity at any instant in case of the projectile motion. Now coming to the next question, we have given a bomb is dropped from an aeroplane when it is directly above a target at a height of 1000 meter. So jo bomb ko drop kiya gaya jab wo target ke above hai is point se 1000 meter ki height se, lekin jo aeroplane ki speed hai wahi initial speed wahi bomb ke bhi speed hogi. Aise cases mein we have studied such cases earlier also. To jo initial speed hai wo zero nahi hogi, jo aeroplane ki speed hai wahi bomb ki speed hogi, and that speed is given to us जो एरोप्लेन की स्पीड है 500 किलोमीटर पर आवर हमें गिवन है. बाय हाउ मच डिस्टेंस वी हैव टू फाइंड आउट बाय हाउ मच डिस्टेंस विल द बॉम्ब मिस द टारगेट. बॉम्ब वाज ड्रॉप्ड व्हेन इट वाज डायरेक्टली अबव द टारगेट बट द बॉम्ब इनिशियल स्पीड ऑफ द बॉम्ब इज द स्पीड ऑफ द एरोप्लेन. तो इट विल एक्ट लाइक अ प्रोजेक्टाइल एंड फॉल्स लाइक दिस. तो हमें पूछा है कि कितने डिस्टेंस से बॉम्ब ने टारगेट को मिस किया. जो बॉम्ब है वो इस पॉइंट पे आके फॉल करेगा. मींस वी हैव टू फाइंड द रेंज अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन. अकॉर्डिंग टू द डायग्राम वी हैव टू फाइंड द हॉरिजॉन्टल रेंज. एंड हॉरिजॉन्टल रेंज वी हैव स्टडीड दैट इज हॉरिजॉन्टल स्पीड इनटू टाइम ऑफ फ्लाइट. नाउ हॉरिजॉन्टल स्पीड, द स्पीड इज गिवन टू अस इन किलोमीटर पर आवर. उसको हम लोग मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे. किलोमीटर पर आवर टू कन्वर्ट इट इन मीटर पर सेकंड वी विल मल्टीप्लाई इट बाय 5/18 एंड इट कम्स आउट टू बी, इसको अगर हम 2 के टेबल पे कैंसिल करें इट्स 250, इट्स 9, 25 5s आर 125, इट्स 1250/9 मीटर per second. So we have to convert it in SI unit. Now we will substitute the values here. Now ux is 1250/9 and time of flight is what? It is 2h/g. This is the formula for the time of flight. Now substitute the values. 2, height is given 1000 and g, nothing is given in the question, we can take it 9.8. Now 9.8 decimal taake humne 10 upar lagaya, ye 249 pe cancel hua aur under root ke bahar hamare paas 4 zeros hain, 2 zeros aur 49 ka jo root hai wo 7 hamare paas root ke bahar aayega. Now you can solve this
and the value of range it will come out to be 1984 meter. So this is the way how we can find the horizontal range. Now coming to the next question, we have given two tall buildings face each other and are at distance of 180 meter from each other. Diagram is not given in the question, you have to draw the diagram by yourself. But we have given कि देयर आर टू टॉल बिल्डिंग्स, हमने दो बिल्डिंग्स ड्रॉ कर ली जो एक दूसरे को फेस कर रही हैं. विद व्हाट वेलोसिटी अ बॉल बी थ्रोन हॉरिजॉन्टली फ्रॉम अ विंडो 55 मीटर अबव द ग्राउंड इन वन बिल्डिंग. एक ग्राउंड में 55 मीटर अबव विंडो से हमें एक बॉल थ्रो करनी है जो कि दूसरी बिल्डिंग की विंडो जो कि ग्राउंड से 10.9 मीटर हाइट पे है उस पे उसमें एंटर करनी चाहिए. We have to find with what velocity. Now, अगर हम इसको projectile से compare करें तो ball को maximum h height की value कितनी cover करनी होगी. First window की height 55 है, second की 10.9 है, तो दोनों को subtract करके हमारे पास क्या आ जाएगा, h height आ जाएगी. We can find the like अगर हम ये इसको projectile motion से compare करें तो हमें इस पॉइंट पे u स्पीड फाइंड आउट करनी है और 55 माइनस 10.9 मीटर ये हमारी h की वैल्यू होगी एंड u वी हैव टू कैलकुलेट. नाउ सी वी हैव हाइट हमारे पास इसको सब्ट्रैक्ट करके इट कम्स आउट टू बी 44.1 मीटर. ये सब्ट्रैक्ट करके हमारे पास वैल्यू आ जाएगी. अब हमें वेलोसिटी जो है वो फाइंड आउट करनी है एंड द अदर थिंग्स आर गिवन टू अस. रेंज हमें गिवन है 180 मीटर है, हमें क्वेश्चन में हाइट गिवन है, दोनों को सब्ट्रैक्ट करके हमारे पास हाइट आ गई 44.1 मीटर एंड हमें यू की वैल्यू फाइंड आउट करनी है. यू की वैल्यू हम लोग फाइंड आउट करेंगे. नाउ रेंज का अगर हम फॉर्मूला अप्लाई करें तो रेंज किसके इक्वल होती है, स्पीड हॉरिजॉन्टल स्पीड इनटू टाइम ऑफ फ्लाइट. नाउ इन दिस क्वेश्चन आर इज नोन टू अस, एच इज नोन टू अस, जी इज नोन टू अस एंड वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ द स्पीड. तो वी कैन फाइंड द वैल्यू ऑफ स्पीड फ्रॉम दिस इक्वेशन, फ्रॉम द वैल्यू ऑफ रेंज. नाउ दिस वैल्यू इज 180, स्पीड वी हैव टू कैलकुलेट, height is 44.1 and the value of g is 9.8 under the root. We have to solve this under root 9.8, ye decimal hamare paas cancel ho gaya. This value agar hum isko cancel kare 2 ko 49 pe, 49 jo hai ye 9 pe yahan pe cancel hoega, to ye 3 aa jayega. यहाँ से हमारे पास स्पीड की वैल्यू आ जाएगी 180/3 विच इज 60 मीटर पर सेकंड. नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट क्वेश्चन, अ क्रिकेट बॉल इज थ्रोन एट स्पीड ऑफ 28 मीटर पर सेकंड इन अ डायरेक्शन 30 डिग्री अबव द हॉरिजॉन्टल. नाउ ये हमारे पास केस आ गया एंगुलर प्रोजेक्शन का. हमें गिवन है इनिशियल स्पीड इज 28 मीटर पर सेकेंड, थीटा इज गिवन 30 डिग्री, कैलकुलेट मैक्सिमम हाइट, टाइम टेकन बाय बॉल टू रिटर्न टू सेम लेवल मींस टाइम ऑफ फ्लाइट हो गया एंड हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस फ्रॉम द थ्रोअर टू द पॉइंट वेयर बॉल रिटर्न्स टू द सेम लेवल मींस हॉरिजॉन्टल रेंज. तो यू विल फाइंड दिस न्यूमेरिकल्स वेरी इजी इफ यू आर नोइंग द फॉर्मूलाज. तो मैक्सिमम हाइट का हमने फॉर्मूला फर्स्ट पार्ट ए पार्ट के लिए, वी हैव टू फाइंड द मैक्सिमम हाइट. तो हाइट का हमने फॉर्मूला क्या पढ़ा था, इट इज यू स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा अपॉन 2g. सो दिस इज हाउ वी कैन फाइंड द हाइट. तो इनिशियल स्पीड इज 28 का स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा, साइन 30 की वैल्यू हाफ होती है तो 1/2 ये 2g इसकी वैल्यू है हमारे पास. अगर 2g की वैल्यू अगर हम पुट करें, g इज नॉट गिवन टू अस, लेट्स टेक इट 9.8
8. तो दिस वैल्यू 28 का भी स्क्वायर है, इसको भी हम 28 इंटू 28 लिख लेते हैं. 28 इंटू 28, इसको कैंसिल किया 14 आ गया, ये 2 से कैंसिल किया 14, 2 7 जा 14. नाउ 2 के टेबल पे कैंसिल करें, 2 7 जा 14, दिस विल 4.9, इसको 2 पे कैंसिल किया, डेसिमल हटा के 10 आएगा, तो 7 7 जा 49, ये भी 49, हमारे पास 10 बच गया. तो हाइट इज 10 मीटर. नाउ नेक्स्ट पार्ट, वी हैव टू फाइंड द टाइम ऑफ फ्लाइट. द टाइम ऑफ फ्लाइट वी हैव स्टडीड द फॉर्मूला इज 2u sin theta by g. If you are knowing the formula, only calculation is there. Speed is 28, sin 30 is half, g is 9.8. This 2 cancels, 9.8, इसको 2 पे cancel करते हैं, decimal हटा के 10 इधर लगाया, 2 पे cancel किया 49, इसको cancel किया 14, 7 2s are 14, 7 7s are 49. हमारे पास आ गया 20 by 7, it comes out to be 2.9 seconds. And the third part is horizontal range. तो आपको सिर्फ formula पता होना चाहिए. Horizontal range is, it's u square sin 2 theta upon g. You can do the calculation part. Do it by yourself. The answer comes out to be 69.3 meter. Now the next question. A boy stands 39.2 meter from a building and throws a ball which just passes through a window 19.6 meter above the ground. Calculate the velocity of projection of the ball. Now just see the situation given to us is, ki boy stands at ek building hai. Building se jo boy hai wo 39.2 मीटर डिस्टेंस पे है एंड उसने जो बॉल थ्रो की दैट जस्ट पासिस मींस वो मैक्सिमम हाइट है, उसके अबव नहीं बॉल जा रही. तो ये यहाँ पे विंडो है, विंडो से बॉल जा रही है और ये जो हाइट है मींस मैक्सिमम हाइट इज गिवन टू अस 19.6. तो ये डिस्टेंस भी हमारे पास कितना होएगा, इफ दिस इज मैक्सिमम हाइट, this will be same 39.2 meter. Means in the question we have given maximum height is given to us, height is given 19.6 meter. Horizontal range twice of 39.2 we have to consider, it is 78.4 meter. Now we have to find the velocity of projection. जो इनिशियल स्पीड है यहाँ से बॉल को थ्रो करते हैं यू स्पीड से, यू वी हैव टू फाइंड आउट. यू की वैल्यू हम लोगों को यहाँ पे फाइंड आउट करनी है. नाउ यहाँ पे हम लोग अब फॉर्मूला पुट करेंगे. पहले एच का, हाइट का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, इट्स यू स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा अपॉन जी. द वैल्यू इज गिवन 19.6. रेंज का फॉर्मूला लिखा हमने, इट्स यू स्क्वायर साइन 2 थीटा अपॉन जी, इट इज इक्वल टू 78.4 मीटर. टेक इट एज इक्वेशन नंबर 1, इक्वेशन नंबर 2. नाउ इफ वी डिवाइड द सेकंड इक्वेशन बाय फर्स्ट इक्वेशन, वी डिवाइड सेकंड इक्वेशन बाय फर्स्ट, देन दिस वैल्यू विल कैंसिल आउट. या किसी को भी डिवाइड कर लो, फर्स्ट को सेकंड से कर लो, सेकंड को फर्स्ट से कर लो. अगर हमने फर्स्ट को सेकंड से डिवाइड किया, इसको डिवाइड करेंगे, ये कॉमन टर्म कैंसिल आउट होगी. न्यूमरेटर में हमारे पास आ गया साइन स्क्वायर थीटा, डिनोमिनेटर में साइन 2 थीटा. राइट साइड पे न्यूमरेटर 19.6, डिनोमिनेटर इज 78.4. नाउ वी विल यूज अ ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटी हेयर. साइन 2 थीटा को वी कैन राइट 2 साइन थीटा कॉस थीटा. वी हैव स्टडीड दिस इन डेरिवेशंस आल्सो. 19.6
78.4। एक साइन थीटा हमने कैंसिल किया यहाँ पे, ये हमारे पास साइन अपॉन कॉस थीटा टैन थीटा आ गया। साइन अपॉन कॉस थीटा इज टैन थीटा। वन मोर थिंग, एक यहाँ पे जो हाइट का फॉर्मूला है, इट्स यू स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा बाय 2g होता है बच्चे, इट्स 2g। तो जब हम इसको डिवाइड करेंगे, एक टू और आएगा यहाँ पे, और इसको फॉर्मूला को जब ओपन किया, इट विल कम आउट टू बी 4। आई स्किप्ड हियर 2, यहाँ पे 2 हमने यूज करना है। तो हमारे पास क्या बन गया, साइन थीटा अपॉन कॉस थीटा इज वॉट, टैन थीटा। तो टैन थीटा किसके इक्वल आ गया, 4 के। अगर हम ये वैल्यूज ना लें तो ये हमारे पास 4 के इक्वल आ गया, इंटू 19.6, 78.4। सॉल्विंग दिस, ये हमारे पास 4 पे कैंसिल होएगा, 1 आ गया। टैन थीटा की वैल्यू 1 होती है 45 पे, द वैल्यू इज 1 एट द एंगल ऑफ 45 डिग्री। नाउ वी आर नोइंग द एंगल, किसी भी एक एक्सप्रेशन में हम लोग एंगल की वैल्यू पुट करके यू की वैल्यू फाइंड आउट कर सकते हैं। नाउ लेट अस कंसीडर दिस इक्वेशन, यू स्क्वायर साइन 2 थीटा अपॉन जी इक्वल 78.4। साइन 2 थीटा मीन्स 2 इंटू 45, साइन 90 हो गया ये हमारे पास। जी की वैल्यू 9.8, 78.4। साइन 91 होता है, तो यू की वैल्यू क्या आ गई, अंडर रूट ऑफ 78.4 इंटू 9.8। इसको आप सिंप्लीफाई कर सकते हो, नहीं तो ऐसा सच भी इसको आप छोड़ सकते हो। तो दिस मच मीटर पर सेकेंड, दिस इज द वैल्यू ऑफ द इनिशियल वेलोसिटी। सो दीज वर द न्यूमेरिकल्स बेस्ड ऑन द प्रोजेक्टाइल मोशन। थैंक यू।